फेटल डॉपलर क्या होता है? फेटल डॉपलर का यूज़ जो है प्रेग्नेंसी महिलाएँ को कब करना चाहिए और किन-किन जाँचों के लिए प्रेग्नेंसी महिलाएँ इस फेटल डॉपलर का यूज़ कर सकती है, आज हम आपको बताने वाले हैं। इससे जुड़ा पूरी तरह से संपूर्ण ज्ञान एक तरह से कह लीजिए। क्योंकि आप जानते हैं कि डॉक्टर के पास जाते हैं, घंटों आप लाइन में लगते हैं, काफ़ी परेशानी होती है और काफ़ी फीस भी देना पड़ता है। सिर्फ़ अपने प्रेग्नेंसी टेस्ट कराने के लिए जाते हैं कि हमारा प्रेग्नेंसी में बच्चे सही से पल रहे हैं कि नहीं पल रहे हैं। अब यही चीज़ के लिए एक मशीन आ गया। ये जो आप मशीन स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस मशीन का नाम जो है फेटल डॉपलर रखा गया है या यूँ कहें हिंदी में तो भ्रूण तकनीकी जाँच रखा गया है या भ्रूण डॉपलर मशीन भी आप कह सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई मशीन से हम कैसे जाँच करेंगे? अब डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा, हम कैसे जाँच कर सकते हैं मशीन से? तो सबसे पहले तो जान लीजिए कि इसको आप जो जाँच करेंगे, तो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं जेल, ठीक है? तो इस मशीन के जो अगला वाला भाग है, जिसको हम लोग फेटल डॉपलर कहते हैं, उसमें आपको लगाना पड़ेगा और जहाँ नंगा पेट है, जैसे नाभि के नीचे वाला भाग है, थोड़ा-सा नीचे वाला भाग, उसमें आपको हिलाते रहना है। तब तक हिलाना है जब तक कि आवाज़ आपको बच्चे का सुनाई ना दे दे। लेकिन ये करना कब है ऐसा? आपको करना है 10 से 12 सप्ताह जब आपका प्रेगनेंसी का हो जाएगा, तब आप अपने बच्चों को आपके जो बच्चे हैं प्रेगनेंसी में, उसके धड़कन की आवाज़ आप सुन सकते हैं साफ-साफ। हाँ, इसके अलावा ये मत सोचिए कि ये वाला मशीन है तो इसका यूज़ सिर्फ़ प्रेगनेंसी में बच्चे के धड़कन सुनने के लिए ही किया जा सकता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में बच्चा सही ढंग से उसको भोजन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, उसका प्लेसेंटा सही है कि नहीं है, ये भी जाँच करेगा। लेकिन ये जाँच करने के लिए कब यूज़ करना है इसको? तो आपको प्रथम तिमाही और दूसरे तिमाही में दोनों में आप कर सकते हैं इसका यूज़ कि आपके गर्भ में पल रहा बच्चा सही है या नहीं है या किसी प्रकार का कोई बीमारी है, उसका भी पता लगा के दिखाएगा।